जब जिंदगी तुमको पानी पिलाए तो तुम पौधों को पानी पिलाओ। सूखे पत्तों को पानी पिलाते पिलाते अपनी परेशानी सुनाओ। उनकी प्यास खत्म और आपकी परेशानी। और इस थेरेपी के बदले मिलेंगे टमाटर, गुलाब का दीदार और सदा बहार ही सदा बहार, जिनको देखकर यकीन होता है कि थोड़ा एडजस्ट करना सीख गए तो हर मौसम में मुस्कुराया जा सकता है। कपकपाती